तो बार रचंदाड़ा गांव में इतना तकड़ा राम बरसा है, सारा डोला नाका एक कर दिया। जीरी ला रखी थी वह भी डूब गई, वह सारी 2-2 फुट पानी खड़ा खेतों में। इतनी तकड़ी बारिश हुई है। बच्चा तो राम बरसा ही नहीं था, बरसा तो पूरा तगड़ा बरसा है और बाड़ी लग डूब गई भाई। ये रचनाला गांव के पंचायती किले हैं भाई, इन मजीरी ला रखी थी सारी डूब गई भाई। इतनी जबरदस्त बारिश हुई आज रचनाला गांव में।